أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا معزز ناظرین درس حدیث کے اس چوتھے ایپیسوڈ میں اسلامک توحید میسیجز کی جانب سے ہم تہ دل سے آپ کا استقبال کرتے ہیں اہلا وسہلا ومرحبا بكم. اسی طرح پچھلے تین ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کے سامنے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں, اسی طرح میکائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اور ان کی ذمہ داریاں کا ذکر ہم نے آپ کے سامنے کیا تھا. آج ایک اور اہم چیز کی طرف ہم آپ کو اشارہ کرنا چاہیں گے کہ اللہ تعالیٰ کچھ فرشتوں کو انسان کی حفاظت کے لیے لگا دیتے ہیں, کچھ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ مطلقاً انسانوں کی حفاظت کے لیے مقرر کرتے ہیں, اور یہ فرشتے انسان چاہے نیند کی حالت میں ہو, بیداری کی حالت میں ہو, سفر کی حالت میں ہو, مقیم ہو, ہر حالت میں, گویا خلاصہ کلام ہر وقت یہ فرشتے جو ہے اس انسان کی حفاظت میں لگے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان فرمایا لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ, سورہ رعد کی آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ کچھ فرشتے ایسے ہیں جو انسان کے پیچھے پیچھے رہتے ہیں, اور پیچھے پیچھے ہی نہیں بلکہ ان کو قرآن معقبات کے نام سے جانتا ہے, اور کہتے ہیں من بین یدیہ ومن خلفہ, ان کے آگے سے ان کی حفاظت کرنے والے ہوتے ہیں, ومن خلفہ اور ان کے پیچھے سے ان کی حفاظت کرنے والے ہوتے ہیں. یحفظونہ من امر اللہ, اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ اس بندے کی حفاظت کرتے ہیں, اور یہ ہر بندے کی فرشتے حفاظت کرتے ہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں سورہ انعام میں بیان فرماتے ہیں وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِ وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظًا, کہ اللہ تعالیٰ قاہر ہے, جبار ہے, قادر ہے اور اپنے بندوں پر, وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظًا, اور تم پر حفظہ کو بھیجتا ہے. حفظہ سے کیا مراد ہے؟ حفظہ سے وہ فرشتے مراد ہیں جو انسان کے آگے پیچھے ہما وقت لگے رہتے ہیں, اور انسان کو ہر قسم کی آفات سے اللہ کے حکم سے بچا لیتے ہیں. اور یہ سلسلہ کب تک چلتا ہے فرشتوں کا؟ انسان کی موت تک اس فرشتے انسان کی حفاظت کرتے ہیں, یہاں تک کہ اس کو موت نہ آ جائے یہ فرشتے انسان کے ساتھ لگے رہتے ہیں. امام ابن العز نے فرمایا کہ ایسے فرشتوں کی تعداد چار ہے, جو دن میں دو انسان کے ساتھ لگے رہتے ہیں اور رات میں دو فرشتے انسان کے ساتھ لگے رہتے ہیں. اسی طرح امام مجاہد نے بیان فرمایا ہر بندے کے ساتھ اللہ تعالیٰ بندے کی حفاظت کے لیے نیند کی حالت میں ہو یا جاگنے کی حالت میں ہو کچھ فرشتے لگا دیتا ہے, یہاں تک کہ فرشتے اس انسان کی حفاظت کرتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں قرآنی آیات ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ فرشتے ہوتے ہیں جو انسان کی حفاظت کرنے والے ہوتے ہیں. انسان کی حفاظت پر معمور کے باوجود ہم معاشرے میں بسا اوقات دیکھتے ہیں کہ انسان کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, انسان حادثات سے دوچار ہو جاتا ہے, کئی طرح کے مسائل کا سامنا وہ کرتا ہے. تو یہ جو حادثات کا انسان کا شکار ہونا فرشتوں کے لگانے کے باوجود, حفاظت پر معمور کرنے کے باوجود, یہ بھی اللہ تعالیٰ کی حکم اور اس کی اجازت سے ہی ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کے اذن سے ہوتا ہے. تو گویا اللہ تعالیٰ کچھ فرشتوں کو مقرر کیا ہے انسان کی حفاظت کے لیے, اس کے باوجود کوئی آدمی حادثے کا شکار ہوتا ہے, اس کا مطلب وہ بھی تقدیر کا حصہ ہے, اللہ نے تقدیر میں لکھا ہے, اور فرشتے اس وقت جو اس کی حفاظت نہیں کر رہے ہوتے جس وقت اس کی وہ کوئی حادثے سے دوچار ہوتا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی اذن اور اس اللہ تعالیٰ کے معاملے سے یہ چیز ہوتی ہے. اسی طرح قرآن مجید کی ایک اور آیت ہے سورہ انبیاء قل من یکلؤکم باللیل والنہار من الرحمن, آپ کہہ دیجئے کہ رحمان کے عذاب سے رات و دن تمہاری حفاظت کرنے والے کون ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ کے عذابہ سے حفاظت کرنے والے کفار مکہ کے کون ہیں؟ فرشتے ہیں. تو فرشتے حفاظت کرتے ہیں. امام ابن کثیر کہتے ہیں کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر احسان کیا, اور فرشتوں کا بندوں کی حفاظت کرنا یہ اللہ کی جانب سے ان کے حق میں ایک نعمت کے برابر ہے. تو گویا اللہ تعالیٰ یہ حفاظت کرنے کے لیے ہم پر لگا رہے ہیں فرشتے, یہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے ایک نعمت ہے.
साथियों, ये फरिश्ते तीसरी किस्म के हैं जो मुतलकन हर किसी के साथ लगे हुए होते हैं और उनको उनकी हिफाजत करते हैं रात और दिन, नींद की हालत में, हर हालत में, मुसाफिर हो, इकामत की हालत में हो, ये उनकी हिफाजत करते हैं। गोया इसी से जुड़ा हुआ मसला, कुछ फरिश्तों को अल्लाह ताला ऐसे लगाते हैं जो इंसान की, ये फरिश्ते हिफाजत करते हैं, लेकिन कुछ फरिश्ते ऐसे होते हैं जो इंसान की ज़बान से क्या खैर निकल रहा है और क्या शर निकल रहा है, क्या वो अच्छाइयाँ कर रहा है और क्या बुराइयाँ कर रहा है, इसको फरिश्ते क्या करते हैं, लिख लेते हैं। बसा औक़ात इसको फरिश्ते लिख लेते हैं, हमारे तमाम आमाल का रिकॉर्ड फरिश्तों के पास होता है। और ये मखसूस फरिश्ते होते हैं जिनको कुरान किरामन कातिबीन से जानता है। इन ये फरिश्तों का काम ये होता है कि सिर्फ बंदों की खैर की बातें और शर की बातें जमा करना मकसूद होता है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में सूरह ज़ुख़रुफ़ में बयान फरमाते हैं, अम यहसबून अन्ना ला नस्मउ सिर्रहुम व नजवाहुम बला व रुसुलुना लदैहिम यक्तुबून। क्या ये कुफ्फारे मक्का अल्लाह के रसूल के खिलाफ जो सरगोशियां कर रहे हैं, तौहीद के खिलाफ जो एजेंडे चला रहे हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जो पार्टियां बना रहे हैं और आपस में जो इनकी मीटिंगें हो रही हैं, क्या अल्लाह ताला को नहीं मालूम? अल्लाह पूछ रहे हैं क्या इनकी सरगोशी की बातें हम नहीं जानते? बला, क्यों नहीं? वो रुसुलुना लदैहिम यक्तुबून, हमारे वहाँ पर कुछ फरिश्ते मुकर्रर हैं जो इनकी सरगोशी की बातों को भी लिख लेते हैं। तो ये लिखने वाले खैर का फैसला हो या शर का हो, हमारे से कोई खैर सरजद हो रहा है वो भी लिख रहे हैं, कोई शर सरजद हो रहा है वो भी फरिश्ते लिख रहे हैं, ये दर्स आप सुन रहे हैं फरिश्ते ये भी लिख रहे हैं, तो कोई आदमी गुनाह भी कर रहा है तो फरिश्ते उसको लिख रहे हैं और उसके नामे अमल में जमा हो जाते हैं। तो इसको किरामन कातिबीन कहते हैं। सूरह इन्फितार की आयत में अल्लाह ताला ने यह जिक्र किया है। इसी तरह अल्लाह ताला ने सूरह कौफ़ में बयान फरमाया, इज़ यतलक़्क़ल मुतलक़ियानि अनिल यमीनि व अनिश शिमालि क़ईद, इज़ यतलक़्क़ल मुतलक़ियानि अनिल यमीनि व अनिश शिमालि क़ईद, के दो हासिल करने वाले फरिश्ते एक दाएँ से दूसरा बाएँ जानिब से क़ईद बैठे हुए होते हैं। क्या हासिल करते हैं? नामे आमाल, हमारे कामों का रिकॉर्ड वो लेते हैं। कि मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, बंदे की ज़बान से कोई भी चीज़ निकलती है लेकिन वहाँ एक फरिश्ता हाजिर होता है और उसको लिख लेता है। मुफस्सिरीन हसन क़तादा कहते हैं कि हर इंसान के साथ अल्लाह ताला दो फरिश्ते लगा देता है, एक दाएँ जानिब होता है और एक दूसरा बाएँ जानिब होता है, और उस इंसान के हसनात और सैयात को रकम कर लेते हैं, लिख लेते हैं। इंसान जो भी ज़बान से निकालता है उस पर फौरन फरिश्ते मुतय्यन होते हैं और उसको लिख लेते हैं, और ये काम करने से फरिश्ते कभी गाफिल नहीं होते, बेखबर नहीं होते, और इस मामले में वो कोताही भी नहीं करते। ऐसा कोई बात, ऐसी कोई चीज़ नहीं हो सकती जो हमने सोचा हो, जो हमने ज़िंदगी में खैर पर मबनी काम किया हो और शर पर किया हो, कि फरिश्तों ने उसको नोट ना कर लिया हो। तो दिल की बातें तो अल्लाह ताला जानता है, लेकिन जो ज़बान से निकलती है फरिश्ते उसको नोट करते हैं, और क़ियामत के दिन अल्लाह ताला ये नामे आमाल को हमारे सामने पेश करेंगे। इसी तरह सूरह इन्फितार में अल्लाह ताला ने कहा, वह इन अलैकुम लहाफिज़ीन, कुछ फरिश्ते हैं जो तुम्हारी हिफाजत पर हमने मामूर किया, और कुछ हैं किरामन कातिबीन, जो मुअज़्ज़ज़ हैं और लिखने वाले हैं, यअलमूना मा तफ़अलून, वो जानते हो जो तुम अमल करते हो। इसी तरह अल्लाह ताला ने सूरह मारिज में बयान फरमाया, तअरुजु अल-मलाइकतु वर-रूहु इलैहि फी यौमिन काना मिक़दारुहु 50,000 सना। तो ये हमारे अच्छे आमाल और बुरे आमाल तो लिख लेते हैं, अब लिखने के बाद फरिश्ते क्या करते हैं? अल्लाह ताला ने इस आयत में बयान फरमाया सूरह मारिज की, अभी जो हमने आपके सामने जिक्र किया, मलाइका फरिश्ते और रूह, रूह से मुराद यहाँ खसूसी तौर पर जिब्रील अलैहिस्सलाम का नाम आया है, रूह से मुराद जिब्रील अलैहिस्सलाम है। खसूसी तौर पर उनका जिक्र करने का मकसूद ये है कि वो सैयदुल मलाइका हैं, फरिश्तों के सरदार हैं, तो अल्लाह ने उनका खसूसी तौर पर यहाँ पर जिक्र किया और कहा कि फ़ी यौमिन, ये फरिश्ते क्या करते हैं, अब ये अपने नाम इंसानों के नाम आमाल लेकर ऊपर चढ़ते हैं, और ऊपर चढ़ने की मुद्दत क्या होती है? कोई आम इंसान अगर आसमान का वो सफ़र तय करना चाहे, अल्लाह ताला तक पहुँचना चाहे, फ़ी यौमिन काना मिक़दारुहु 50,000 सना, 50,000 साल चले होगा मुद्दत, लेकिन यही फरिश्ते जिन पर अल्लाह, जिनको अल्लाह ताला ने इस काम पर लगाया है, वो ये 50,000 साल की मुद्दत एक दिन के अंदर तय कर लेते हैं। कितनी बेहतरीन बात है, ये अल्लाह ताला की जानिब से ये सुपर पावर ताकतें दी गई है। इसी तरह आखिरी हदीस कहकर हम अपनी बात को ख़त्म करने की कोशिश करेंगे कि देखिए, कुछ फरिश्ते जो होते हैं हमारे नामे आमाल लिखते हैं और हमारी ज़िंदगियों में हाज़िरी देते हैं, तो उनमें एक फरिश्तों को जो इसी से मिलते जुलते हैं अल्लाह ताला ने जिक्र किया, जो बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के रसूल बयान करते हैं, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं, यताअक़बूना फीकुम मलाइकतुम बिललैल व मलाइकतुम बिन्नार। तो कुछ लोग, कुछ फरिश्ते ऐसे होते हैं जो तुम्हारा मुआक़बा करते हैं, जो तुम्हारा पीछा करते हैं, कुछ रात में आपका पीछा करते हैं, कुछ आपके साथ दिन में रहते हैं। वयजतमीउना फी सलातिस सुबह व सलातिल असर, कुछ लोग फजर की नमाज में हाजिरी देते हैं, कुछ लोग असर की नमाज में हाजिरी देते हैं। सुम्मा यारुजुल्लज़ीना बातू फीकुम,
फिर रात में जो तुम्हारे साथ उन्होंने वक्त गुजारा है, तुम्हारे आमाल को उन्होंने नोट किया है, वो लेकर ऊपर चढ़ते हैं, लेकर ऊपर उन आमाल को चढ़ते हैं। फयसअलुहुमुल्लाहु वहुवा अलमु बिहिम, और जब ये नामे आमाल ऊपर लेकर चढ़ते हैं तो अल्लाह ताला उन्हें सवाल करता है। क्या सवाल करता है? वहुवा अलमु बिहिम, हालांकि अल्लाह बंदों के बारे में, हमारे और आपके बारे में बेहतर जानता है। देखिए, अगर अल्लाह ताला फरिश्तों को मुकर्रर हमारे लिए लिखने के वास्ते हमारे नेक आमाल मुकर्रर करे या ना करे, फिर भी अल्लाह ताला हमारे दिलों की बातों को जानता है। वो इन्नहु वस्समीउ बसीर, सुनने वाला देखने वाला है, वो ऊपर से बैठकर तमाम चीज़ें नोट कर रहा होता है। अल्लाह ताला को मालूम, अल्लाह के इल्म है ये चीज़ें, लेकिन अल्लाह ताला ने फरिश्तों को इन काम के लिए लगाया है। ये अल्लाह ताला का निज़ाम है, एक सिस्टम है। अल्लाह ताला ये वजाहत करने के लिए पूछते हैं। बसा औकात कुछ चीज़ें हमारे इल्म में होती हैं, उसके बावजूद हम लोगों के इल्म में वो लाने के लिए लोगों से सवाल करते हैं। तो ये तरीका रब्बे ताला का है। और देखिए, इसमें फरिश्तों के ताल्लुक से कितनी बेहतरीन बात, और उन बंदों से मुताल्लुक जो इबादत में मशगूल होते हैं, कितनी अच्छी बात बयान की गई है। कई फतरक तुम इबादी, अल्लाह ताला इनसे सवाल करते हैं और पूछते हैं कि जैसा मैंने तुम्हें उनके आमाल के लिए लिखने के वास्ते भेजा है, किस किस हालत में मेरे बंदों को तुमने पाया? तो कहते हैं फ़यकूलूना तरकनाहुम वहुम युसल्लून अतैनाहुम वहुम युसल्लून। जिस वक्त हम गए उस वक्त वो नमाज की हालत में थे, फजर की नमाज में थे, असर की नमाज में थे, या जिस वक्त हम उनको छोड़कर वापस आए तो वो नमाज की हालत में थे। अल्लाह ताला कितना खुश होगा कि एक बंदे को अपने वो नमाज की हालत में पा रहा, अपनी इबादत करते हुए पा रहा। अल्लाह ताला ऐसे बंदों से कितना खुश होंगे। और ये गवाही देने वाले कौन हैं? फरिश्ते। तो फरिश्ते गवाही दे रहे हैं, जो मखलूक गलती नहीं करती है, हमारे हक में गवाही दे रहे हैं, तो कितनी बेहतरीन बात होती है। इसी तरह इस हदीस से एक और अहम नुक्ता की तरफ हम इशारा करना चाहते हैं, जो अकीदे से मुतालिक मसला है। वो ये है कि यहाँ आपने गौर किया इस हदीस के तर्जमे से, सुम्म यअरुजुल लदीना बातू फीकुम, फिर ये फरिश्ते क्या करते हैं? ऊपर चढ़ते हैं हमारे नामे आमाल को लेकर। फिर सूरह मारिज की एक आयत हमने आपके सामने जिक्र किया, तारुजुल मलाइकतु वर्रूह, फरिश्ते चढ़ते हैं नामे आमाल को लेकर और रूह अमीन यानी जिब्रील अलैहिस्सलाम चढ़ते हैं। इसका मतलब ये मालूम हुआ अल्लाह ताला ऊपर है, अल्लाह ताला सातों आसमानों पर है, और रहमान अलल अर्श इस्तवा, रहमान अर्श पर मुस्तवी है। तो गोया अल्लाह ताला हर जगह मौजूद नहीं है। बहरहाल, ये फरिश्तों से मुतालिक हमने आज के दर्स में आपके सामने, आज के एपिसोड में जो होते दो किस्म के फरिश्तों का जिक्र किया। एक वो जो अल्लाह ताला बंदों की हिफाजत के लिए कुछ फरिश्तों को लगाता है और ये हर हालत में बंदों की हिफाजत करते हैं, चंद आयात दलील के तौर पर हमने जिक्र की। दूसरी किस्म के वो फरिश्ते जो खसूसी तौर पर नामे आमाल बंदों के लिखते हैं, चाहे वो बुरे हो या अच्छे, एक डायरी में उसको रकम किया जाता है, फिर अल्लाह ताला के पास वो आमाल लेकर चढ़ते हैं। इसी तरह आइंदा कुछ दुरूस में हम आपके सामने फरिश्तों से मुतालिक और कुछ मालूम देने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला हमारे ईमान में इजाफा फरमाए। आमीन। व आखिरु दुआना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।